एक बात तो तुझे माननी होगी। क्या? तूने अमित जी का डायलॉग मारा, लेकिन मैंने मुक्का मारा धर्म जी का। क्यों? भैया, मैंने बहुत कोशिश की लेकिन उसे रोक न सका। वो तूफान की तरह आया और उस लड़के और उस नक्शे को ले उड़ा। भैया, 20 साल से जिस रहस्य को पाने की खोज में पहाड़ी और वादियों में भटक रहा था, आज वो चलकर मेरे पास आया तो उसे 20 घंटे भी संभाल नहीं पाया। अशोचित्वम प्रज्ञावादम समाचरित गतासु न शोचयेत न शोचन्ति पंडिता। कृष्ण ने अर्जुन से कहा, जो इस संसार को छोड़कर चले गए, बुद्धिमान मनुष्य उसका दुख नहीं मनाता। ढूंढो उन्हें। चुपचाप चल, नहीं तो मेरा हाथ चल पड़ेगा। 100 बार कह चुका हूं मैं आपसे, मैं आपके साथ नहीं चलने वाला। जा रहा हूं मैं। अरे मैं थक चुका हूं तेरे से, चल। मैं नहीं सुनने वाला आपकी बात। आपको क्या लगता है जस्ट बिकॉज आपके ये डोले शोले मुझसे जरा ज्यादा बड़े हैं और आप रैम्बो के घराने के लगते हो, आप ये मत भूलिए कि मैं भी उसी घराने का हूं। इन रगों में वही खून दौड़ रहा है। दीज आर किलर हैंड्स, ओके? क्या देख रहे हैं? कितने मच्छर मारे हैं इससे? वेल एक्चुअली एक दिन मैं दिस इज नॉट फनी। आपको लग रहा है मजाक कर रहा हूं मैं? अब तक तो आपका लिहाज कर रहा था मैं। अरे छोड़िए मुझे, हाथ मत लगाइए। अरे क्या करेगा? देखिए मुझे गुस्सा मत दिलाइए। क्या करेगा? मैं आपका लिहाज कर रहा हूं बड़े होने का। अरे क्या करेगा? हाथ उठ जाएंगे। अरे तो मारना। मार दूंगा मैं। मार, हाँ मार मार मार, मार दूंगा मैं। मार। पड़ गई ना? हैं? बस ये हल्का वाला था इसीलिए। तो भारी वाला मार। भारी वाला मार दूंगा। मार। पड़ जाएगी फिर। बोला नहीं मुझे। अरे मार। पड़ गई ना? कैसे लगा? हैं? अब तो उठा कर ले जाना पड़ेगा। अरे सब अमित जी की गलती है। जब से उनकी फिल्म अमर अकबर एंथनी का वो डायलॉग सुना है ना, एक मारा लेकिन सॉलिड मारा, हैं? तब से खुद को एंथनी समझने लग गया। एक बात तो तुझे माननी होगी। क्या? तूने अमित जी का डायलॉग मारा, लेकिन मैंने मुक्का मारा धर्म जी का। क्यों? जैसे कोलगेट के इश्तेहार का रिटायर्ड। कुछ कहा तूने? नहीं कुछ नहीं। ठीक है चल। चल ही तो रहा हूं। अबे रुक क्यों गया? जोर की लगी है। अरे धर्म जी का मुक्का जोर से ही लगेगा। अरे मैं वो वाली लगी कि नहीं, समझिए ना, ये वाली लगी की बात कर रहा हूं। अरे हेलो, अरे कहां जा रहे हैं आप? अरे हाथ तो खोलिए, बहुत जोर से लगी है। हाथ नहीं खुलेगा। अरे तो मैं करूंगा कैसे? वो तुम्हारी प्रॉब्लम है, लेकिन हाथ नहीं खुलेगा। अरे ये क्या बात हुई? या तो हाथ खोलिए या फिर जिप। नहीं मेरा मतलब है, मैं सिर्फ खोलने के लिए कह रहा हूँ। प्लीज देखिए, आप मेरे हाथ खोल दीजिए, मैं खुद जाके कर लूंगा कोने में। ट्रेन स्टेशन से छूट गए तो गड़बड़ हो जाएगी। प्लीज तुम्हारी प्रॉब्लम है। प्लीज प्लीज। अरे मैं मजाक नहीं कर रहा। प्लीज रुक जाइए। अरे रुक यार, तू रुक। बहुत जोर से। संभाल के। अरे थैंक यू, गॉड ब्लेस यू। अरे निकल भाई, जल्दी निकल। वैसे अगर आप जरा हाथ देते तो
आसान हो जाता। हाथ दूं? नहीं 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 नहीं, मैं खुद मैनेज कर लूंगा। ओह, लग गया निशाना। आजादी। वैसे एक बात बताइए, मैं आज तक ये समझा नहीं कि इसी नंबर 1 उसी नंबर 2 I mean, वो नंबर 1 और ये नंबर 2 क्यों नहीं है? कौन देगा? I mean, who decides this order? अरे कहाँ गया? ओए, हथकड़ी। देखा, इसको कहते हैं जब भी देता ऊपर वाला देता पॉकेट फाड़ के। और ये देख, खुल गया। खुल गया हथकड़ी का ताला और मेरी किस्मत का भी। ओए रुक जा। ये बाय रैम्बो। ओए, ये लो अपनी चाबी। लटक गया यार। ये मेरे साथ क्या हो गया? How could this be चला happening मुझे to me? चाकू दे। नहीं दूंगा। चाकू दे नहीं तो मारूंगा। मुक्का मारो, चाकू नहीं। चाकू दे। लीजिए ना। ये कौन चिल्ला रहा है? कोई लड़की है। लड़की? जंगल में? जंगली होगी। मैं मर गई हूँ। मैं हाँ? तुम मैं नरक में हूँ। मैं मर गई और मैं नरक में हूँ। तुम जिंदा हो। सुन, लगता है ये भी तुझे अच्छी तरह से जानती है। आपने एक बात नोटिस की? क्या? आजकल जो भी मुझसे मिलता है ज्यादा खुश नहीं होता। चक्कर समझ हाँ, नहीं है। वो तो है। अच्छा सुनो, तुम यहाँ क्या कर रही हो? मेरा पीछा कर रही है ये। Shut up! मैं यहाँ ट्रैवलिंग के शो के लिए आई थी। कैमरामैन को कुछ राफ्टिंग के शॉट्स लेने थे शो के लिए, तो मुझे स्टूपिड बोट में बिठा दिया। ये कहकर कि सिर्फ मेरा क्लोजअप लेकर बाकी शॉट्स किसी एक्सपर्ट के साथ कर लेगा। Sexy hostess. बोट की रस्सी टूट गई और मैं और बोट दोनों बह गए। And see my luck, कोई मिला तो तुम। No! I wanna go home. Mind blowing idea. Fantastic. Genius idea. आपको घर जाना है और आपको घर ले जाना है। अब आप इनको घर ले जाइए और मैं अपने रास्ते चलता हूँ। सत श्री अकाल एंड गुड बाय। पता है आपकी लाइफ में प्रॉब्लम क्या है? बचपन में चोर पुलिस खेलते खेलते किसी ने आपको पुलिस नहीं बनने दिया होगा। हर 2 मिनट में हथकड़ी कोई तरीका है? और तेरी प्रॉब्लम ये है कि बचपन में किसी ने तुझे गोद में रखकर तेरी पिटाई नहीं की होगी। खैर चल अभी मैं कर देता हूँ। नहीं नहीं नहीं, नो थैंक यू, आप चलिए ना। अरे मैडम जी जरा जल्दी चलिए, सूरज ढल चुका है। रात गुजारने के लिए कोई जगह ढूंढनी होगी। मुझे रात को जंगल में चलने से कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम तुम्हें नहीं, शेरों को होगी। शेर? Shake it, baby. क्या शेर है? हाँ? जंगल में शेर नहीं तो क्या पिंक पैंथर मिलेगा आपको। Oh God! डोंट वरी डार्लिंग, मेरे साथ चिपकी रहो, कोई प्रॉब्लम नहीं क्या? है। हाँ ये शेरों का लंगोटिया यार जो ठहरा। वो तो है। No, no. अरे इसका नाक है या दुश्मन का तोप। 3 घंटे से बमबारी चालू है। तेरी क्या प्रॉब्लम है?
मुझसे पूछ। दिन को तेरी बकबक और रात को इसके खराटे। लगता है पिछले जन्म के पापों की सजा मिल रही है मुझे। अरे मुझे तो मार मार कर चुप करा देते हो। प्लीज एक कस के मारो ना इसको प्लीज। अरे गुड आइडिया। क्या ग्रेट आइडिया। आप लड़की पर हाथ उठाओगे? अरे मैं नहीं, तू मैं नहीं। अरे सुन प्यार से। अरे वाह, कभी पीटने के बजाय मुझे भी इतने प्रेम से मारा करो ना। दो प्रेम का। नहीं प्रेम उधर। हाँ। मैं ऐसे ना। जरा जोर से। किसके मार। अबे मारता क्यों नहीं? क्या करूं? बहुत सेक्सी है ना। हाँ वो तो है। क्या? पीछे सोचते हैं। अरे मिल गया। गुलेल? ओह, छोटी गुलेल से मारोगे आप? हाँ? तेरा कुछ नहीं हो सकता। इधर आ, देख। मैजिक। यू आर ग्रेट पाजी। अरे इसे कहते हैं सिचुएशन को हैंडल करना। फैंटास्टिक। चल सोते हैं। चलो। पाजी, लगता है आपका हैंडल निकल गया। लगता है तुझे हैंडल करना पड़ेगा। नहीं, गुड नाइट।